हेलो एवरीवन, माय नेम इज़ ग्रेसी विलियम। आई एम फ्रॉम सहारनपुर। और मुझे प्रॉब्लम था। मेरा जो नेक है, बैक है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम कर रहा था। और मेरा एक शोल्डर भी एक अप था और एक डाउन था। सो मुझे ये प्रॉब्लम काफ़ी सालों से थी। बट मैं डॉक्टर मोहम्मद बुरहान के यहाँ पर आई तो उन्होंने 3 दिन में मेरी ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है। और वाकई यहाँ का रिजल्ट बहुत अच्छा है। और आप सब लोग एक बार ज़रूर विज़िट करें अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है वेन से संबंधित, या फिर कोई मसल्स पेन है, या फिर सर्वाइकल है। सो मैं यही कहना चाहूँगी कि यहाँ का स्टाफ और यहाँ के डॉक्टर्स बहुत ही बेस्ट हैं। सो थैंक यू सो मच। एंड